ऐसे फल और सब्जी जो खुद बताती है कि मैं किस चीज के लिए फायदेमंद हूँ। नंबर 1 मशरूम। देखो मशरूम काटने पर अंदर से हमारे कान जैसे लगते हैं और हैरानी की बात है मशरूम हमारे कान के लिए हेल्दी होते हैं। नंबर 2 गाजर। अगर तुमने गाजर के पीछे वाले हिस्से को ध्यान से देखो तो सेम हमारे आंखों की तरह दिखते हैं और पता है गाजर खाने से हमारी आंखों की रोशनी तेज होती है। नंबर 3 अखरोट। अखरोट की डिजाइन सेम टू सेम हमारे दिमाग जैसी होती है और अखरोट ही हमारे दिमाग के लिए सबसे फायदेमंद चीज है। नंबर 4 टमाटर। जब तुम टमाटर को बीच में से काटते हो तब ये हमारे दिल जैसे नजर आते हैं और टमाटर ही दिल के लिए अच्छे होते हैं। नंबर 5 राजमा। अगर तुमने राजमा खाई हो तो तुमने देखा होगा इसका आकार हमारी किडनी जैसा होता है और इसीलिए इसे किडनी बीन्स भी कहा जाता है।